So hi everyone, today I am going to sharing with you one of the physiological practical that is inspection of heart sound. So guys, ये प्रैक्टिकल में होता क्या है कि स्टेटोस्कोप से हमें 4 एस्कल्टेशन एरियाज़ पे हमारा स्टेटोस्कोप रखना पड़ता है जिससे हमें हार्ट साउंड स्टेटोस्कोप में सुनाई देते। सो ये जो मैं कर रही हूँ सबसे पहले ये मैंने किया एक्चुअली ट्राइकस्पिड एरिया, मिट्रल एरिया मैंने नहीं किया, एंड सेकेंड जो किया है वो पल्मोनरी एरिया है, एंड थर्ड में मैंने किया अॉर्टिक एरिया। तो ये सारे एरियाज़ पे मोस्टली हम हार्ट साउंड सुनते हैं। एंड एक्चुअली मिट्रल एरिया एंड ट्राइकस्पिड एरिया जो होते हैं उसमें हम फर्स्ट हार्ट साउंड सुनते हैं जो कि है लब, एंड पल्मोनरी एरिया एंड अॉर्टिक एरिया में हम सेकेंड हार्ट साउंड सुनते हैं जिसे डब बोलते हैं। सो दिस प्रैक्टिकल आई एंजॉयड अ लॉट। तो मिलते हैं अभी नेक्स्ट प्रैक्टिकल में, तब तक के लिए बाय बाय।